हेलो दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आरजिप्स पे। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे Redmi Note 7 का और देखेंगे बॉक्स कंटेंट क्या है, फोन कैसा दिखता है। तो आप जो इस वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस बेल का आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जो भी मैं नए अपलोड करूंगा। सो फ्रेंड्स, बॉक्स की बात करें तो बॉक्स कुछ इस तरीके का नजर आता है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ऊपर जो है इंडिया नंबर 1 स्मार्टफोन ब्रांड लिखा गया है, Xiaomi का लोगो दिया गया है, Redmi Note 7 लिखा गया है और जो है कुछ भी नहीं है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको Redmi Note 7 बाई Xiaomi लिखा हुआ मिल जाएगा। राइट हैंड साइड में भी जो है सेम चीज लिखा हुआ मिल जाएगा। नीचे की तरफ कुछ भी नहीं है। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको QR कोड, प्राइस, कौन सा वर्जन है, क्या क्या यूनिट में दिया गया है, वो सभी कुछ मेंशन हो जाता है। साथ साथ यहाँ पर सार वैल्यू भी मेंशन किया गया है। अगर सार वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर 1.6 WkG दिया गया है और यहाँ पर हेड के लिए दिया गया है 0.962 WkG और बॉडी के लिए जो है 0.838 WkG दिया गया है। तो सार वैल्यू यहाँ पर काफी कम है, जो कि काफी अच्छी बात है। पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पर मेड इन इंडिया लिखा गया है, स्पेक्स लिखा गया है। मेरे पास जो है 4GB 64GB वेरिएंट है जिसका प्राइस है 12,000 रुपए। 3GB 32GB वेरिएंट आता है जिसका प्राइस है आपका 10,000 रुपए। यहाँ पर जो है Qualcomm 660 का आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है। 6.3 इंच का फुल HD प्लस का डिस्प्ले देखने को मिलता है। 12+2 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा है। 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। 4000 mAh का बैटरी है और यहाँ पर हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि आप एक टाइम पे 2 सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड का जो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जल्द से बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो है फोन कैसा दिखता है। तो बॉक्स ओपन करते हैं हमें एक और बॉक्स देखने को मिलता है। तो देख लेते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो इसके अंदर जो है हमें सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलता है सबसे पहले। उसके बाद जो है कुछ यूजर मैनुअल गाइड देखने को मिलता है जो कि नीचे गिर गया। तो ये आप देख पा रहे होंगे, कुछ यूजर मैनुअल गाइड है और एक जो है सिलिकॉन केस दिया जाता है ट्रांसपेरेंट, और जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो इस सब को रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या देखने को मिलता है। तो बॉक्स के अंदर हमें फ़ोन देखने को मिलता है जिसपे जो है स्पेक्स छपा हुआ है और मेरे पास है रेड कलर। 3 कलर में अवेलेबल है, रेड, ब्लू और ब्लैक। मेरे पास रेड कलर है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और देखते हैं बॉक्स में क्या है। तो यहाँ पर हमें जो है एक C टाइप केबल देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। 12,000 के प्राइस में जो आपको C टाइप केबल देखने को मिलता है और एक चार्जर दिया गया है। चार्जर की रेटिंग की बात करें तो ये एक आपका नॉर्मल चार्जर है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का। तो फास्ट चार्जिंग जो है फ़ोन सपोर्ट करता है, बट यहाँ पर नॉर्मल चार्ज दिया गया है। तो इन सभी को रखते हैं साइड में और आते हैं अपने फ़ोन की तरफ। सो फ्रेंड्स, फ़ोन की बात करें तो फ़ोन जो है कुछ इस तरीके का दिखता है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं और फ़ोन के ऊपर जो है काफ़ी सारे स्टिकर लगाए हुए हैं। तो इन्हें हटा लेते हैं, उसके बाद जो है आते हैं फ़ोन की तरफ। तो यहाँ पर मैंने जो है स्टिकर को हटा लिया है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं और फ़ोन जो है कुछ इस तरीके का दिखता है स्टिकर हटाने के बाद। और यहाँ पर जो है मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है फ़ोन का लुक। आप यहाँ पर देख पाएंगे कितना ज़्यादा शाइन मारा है और स्पेशली रेड कलर का मेरे पास है और रेड कलर दिखने में जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इस बार जो है Xiaomi ने डिज़ाइन के मामले में काफ़ी कमाल किया है। पीछे आपको ग्लास बॉडी देखने को मिलता है और फिंगरप्रिंट पे आपको एक गोल्डन रिंग देखने को मिल जाएगा जो कि और भी खूबसूरत लगता है। हालांकि पीछे ग्लास बॉडी दिया गया है बट साइड में जो है काफ़ी चीप प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया है। साइड का जो प्लास्टिक है ना, वो जो है मुझे उतना ज़्यादा खास अच्छा नहीं लग रहा है। बाकी हैंड्स फील की बात करें तो यहाँ पर हाथों में जो एक हाथ से काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रिप हो जाता है और डेफिनेटली जो आप इसे एक हाथ से इस्तेमाल कर सकते हैं। और 6.3 इंच का डिस्प्ले है, बट डिस्प्ले जो है उतना ज़्यादा बड़ा नहीं लगता और फ़ोन उतना ज़्यादा बल्कि नहीं लगता। और पीछे ग्लास होने की वजह से यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे फिंगरप्रिंट जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है कैप्चर करता है। बट इसके साथ जो है एक कवर दिया गया है, कवर को लगाकर देखते हैं यहाँ पर जो है कवर फिट आता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो कवर है वो जो है काफ़ी अच्छे तरीके से फिट हो जाता है, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और एग्जैक्ट सभी जगह पर होल वगैरह दिया गया है, तो कवर यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से फिट होता है। और इनफैक्ट कवर जो है लूज भी नहीं है, हालांकि हल्का लूज है बट उतना लूज नहीं है। और डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर देख पा रहे हैं डिस्प्ले कुछ इस तरीके का है। बेजल्स काफ़ी कम है, काफ़ी थिन है और यहाँ पर ड्यू ड्रॉप नॉच या फिर ड्रॉप नॉच या फिर यहाँ पर डॉट नॉच, जो भी आप बोलना चाहते हैं, वो भी देखने में काफ़ी कूल लग रहा है। नीचे थोड़ा सा चिन्ह ज़्यादा है बट इतना जो है सभी फ़ोन दे रहे हैं चिन्ह, तो मेरे हिसाब से सही है। बाकी आफ्टरऑल फ़ोन जो है हैंड वाइज काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ पर MIUI 10 दिया गया है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो फ़ोन को करते हैं सेटअप। जब तक ये फ़ोन सेटअप होता है तब तक आपको एक फिजिकल ओवरव्यू दे देते हैं इस फ़ोन का।
सो फ्रेंड्स फिजिकल ओवरव्यू बात करें तो फ्रंट टॉप में आपको जो है 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा ड्रॉप नॉच के साथ, और यहाँ पर सेंसर वगैरह दिया गया है। फ्रंट बोर्ड में आपको ऑन स्क्रीन नेविगेशन बटन देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड में आपको सिम ट्रे देखने को मिलेगा, जहां पर आप जो है एक टाइम पे 2 सिम कार्ड या फिर एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। हाइब्रिड सिम कार्ड वगैरह दिया गया है। और राइट हैंड साइड में जो है आपको वॉल्यूम बटन और पावर बटन देखने को मिल जाएगा। ऊपर की तरफ आपको 3.5 ऑडियो जैक, सेकेंडरी नॉइस कैंसलर माइक और आयर ब्लास्टर देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको जो है स्पीकर ग्रिल, USB टाइप सी पोर्ट और यहाँ पर जो है आपका प्राइमरी स्पीकर देखने को मिल जाएगा और माइक्रोफोन देखने को मिल जाएगा। और पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको जो है 12+2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने को मिलेगा, LED फ्लैश देखने को मिलेगा, AI कैमरा 1.2 माइक्रोन पिक्सल f2.2 एपर्चर के साथ दिया गया है। और यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा एक गोल्डन रिंग के साथ। और नीचे जो है रेडमी का आपको बैंड देखने को मिलेगा बाय Xiaomi। सो फ्रेंड्स फोन यहाँ पर बूट हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। बूट होने के बाद सबसे पहला जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। Xiaomi के सभी फोन में इंटरफेस आपको लगभग एक जैसा ही देखने को मिलता है। यहाँ पर फोन को बूट करते रहे मैंने फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक को सेट कर दिया था, तो एक बार चेक कर लेते हैं इसका फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक जो है सही से वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पर मैं फोन को लॉक करता हूँ और यहाँ पर फिंगर को टच करता हूँ, ओपन, लॉक किया, टच किया, ओपन। तो फिंगरप्रिंट यहाँ पर जो है रिस्पॉन्सिव है, काफी फास्ट है और काफी एक्यूरेट है, जो कि काफी अच्छी बात है। अब चेक करते हैं इसके फेस अनलॉक को। तो यहाँ पर मैंने फोन को लॉक किया, अपना फेस लाया, ओपन, लॉक किया, फेस लाया, ओपन, लॉक किया, फेस लाया, ओपन। तो यहाँ पर जो है फेस अनलॉक भी इसका काफी फास्ट और काफी एक्यूरेट है। हालांकि 1-2 सेकंड का फर्क है, आपको जो है लॉक स्क्रीन दिखता है, बट काफी ज्यादा फास्ट है। अब चलते हैं सेटिंग्स पे, आते हैं अबाउट फोन पे। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो डिवाइस नेम है वो है रेडमी, यहाँ पर जो है मॉडल नंबर है रेडमी नोट 7, एंड्रॉयड वर्जन जो है पाई का है, एंड्रॉयड 9। और यहाँ पर सिक्योरिटी पैचेबल अपडेट की बात करें तो 1/5/2019 है, यानी कि 5/1/2019 यानी कि जनवरी का सिक्योरिटी पैच है। तो सिक्योरिटी पैच जो है अभी तक कोई फरवरी का अपडेट नहीं है, हालांकि मार्च चल रहा है तो मे भी अपडेट आ जाएगा। और यहाँ पर मेरे पास जो है 4GB 64GB वाला वेरिएंट है, देख पा रहे हैं 64GB में से जो है फर्स्ट बूट में 52.18GB अवेलेबल है और 4GB का रैम है। तो एक बार चेक कर लेते हैं इसका रैम जो है कितना अवेलेबल है। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया, क्लियर किया, दोबारा से क्लिक किया, तो ऊपर की तरफ आप देख पाएंगे 4GB में से जो है फर्स्ट बूट में 2.2GB जो है आपको अवेलेबल देखने को मिलता है। तो काफी अच्छी बात है। यहाँ पर जो रैम है वो काफी ज्यादा क्लियर रहता है, जो कि काफी अच्छी बात है। अब चेक करते हैं इसके कैमरा ऐप को। तो यहाँ पर कुछ अलाउ वगैरह, AI कैमरा, ओके, अच्छा आ जा। तो ये रहा इसका कैमरा इंटरफेस, जो कि सभी Xiaomi फोन के तरह ही है, कोई भी खास डिफरेंट नहीं है। यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट देखने को मिल जाता है, आप जो है पोर्ट्रेट इमेज वगैरह कैप्चर कर सकते हैं। और ये रहा आपका फोटो। और शटर स्पीड को एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा रहा है, तो मे बी ये सॉफ्टवेयर की वजह से, वो सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद थोड़ा सा प्रॉब्लम मुझे दिखा कैमरा स्विचिंग में, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर जो है काफ़ी टाइम लगा रहा है। तो एक बार जो है शटर स्पीड को चेक करते हैं। तो शटर स्पीड यहाँ पर थोड़ा सा स्लो है, मे बी अपडेट आने के बाद जो है ये फिक्स हो जाए। और फ्रंट कैमरा की बात करें तो ये रहा इसका 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। तो फ्रंट कैमरा मुझे अभी फिलहाल के लिए ओके लग रहा है। और शटर स्पीड की बात करें तो फ्रंट कैमरा का शटर स्पीड भी जो है रियर कैमरा की तरह है। और ये रहा पोर्ट्रेट शॉट। तो यहाँ पर मैं कुछ कैमरा सैंपल्स वगैरह आपको दिखा देता हूँ इसके फ्रंट कैमरा का और रियर कैमरा का, जिससे आप थोड़ा सा जो है अंदाजा हो जाएगा इसका कैमरा कैसा है। बाकी मैं जल्दी इसका फुल कैमरा रिव्यू लेकर आऊँगा। तो अभी फिलहाल के लिए आप जो है कुछ कैमरा सैंपल्स देख लीजिए।
की तो इसने जो है सिंगल कोर में 1636 स्कोर किया है और मल्टी कोर में जो है 4552 स्कोर किया है। और बात करें एंतुतु बेंचमार्क स्कोर की तो इसने जो है 1,31,720 स्कोर किया है एंतुतु बेंचमार्क में। ये फोन जो है 10 मल्टीपल टच को भी सपोर्ट करता है, जो कि काफी अच्छी बात है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको गूगल सिक्योरिटी लेवल L1 का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिससे आप जो है Amazon नेटफ्लिक्स में फुल HD वीडियो कंटेंट का एंजॉय कर सकते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। और इस फोन में आपको हर तरह का सेंसर देखने को मिल जाएगा। टेम्परेचर बोल लीजिए, मैग्नेटिक बोल लीजिए, जायरोस्कोप बोल लीजिए, लाइट, ग्रेविटी, हर तरह का सेंसर दिया गया है। सेंसर के मामले में यहाँ पर जो है कोई भी कंजूसी नहीं किया गया है, जो कि काफी अच्छी बात है। सो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को Redmi Note 7 का अनबॉक्सिंग वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंड लाइक से और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाकी बात करें इस फोन के ओपिनियन के बारे में तो मुझे फर्स्ट लुक में फोन काफी ज्यादा पसंद आया। यहाँ पर जो इसका बैक डिजाइन है ये काफी ज्यादा अच्छा है। साथ साथ यहाँ पर प्रोसेसर भी काफी ज्यादा दमदार दिया गया है। और डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो एक झलक देख लीजिए, इसका जो डिस्प्ले क्वालिटी है मुझे काफी अच्छा लगा। मुझे पर्सनली इसका डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छा लगा। और साथ साथ आपको काफी बढ़िया जो है रिस्पांस देखने को मिल जाएगा इस फोन में। 10,000 रुपए से स्टार्ट होता है ये फोन 332 GB का। तो मुझे लगता है 332 जो है काफी ज्यादा अच्छा है। 10,000 के प्राइस में स्नैपड्रैगन 660 के साथ पहला चीपेस्ट फोन है। तो आई होप आप सभी को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर इस फोन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं जरूर उसका रिप्लाई करूंगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए आरजे टेक्निकल्स के साथ।